परवानी यार न तू बॉम्बे है के दिल्ली, पैर तेरा फूंक देना लाके बिल्लोती। क्या पिछले जन्म में तोता होता क्या? ठीक क्या करतबबाज थी क्या बहुत बड़ी सर्कस में हैं? लिखा ये सब दिन में कर लो लेकिन रात में मत करना। अबे दिन में भी मत करो, ऊपर लॉन्च वॉन्च हो गई आसमान में कहीं तो सुनीता विलियम्स को तुमको भी लेने जाना पड़ेगा, फंस जाओगे वहीं जाके अंतरिक्ष में। अजीब अजीब लोग हैं। चिड़िया ऊपर बैठी उसमें कह रही पागल हो गई क्या, और क्या भूत चढ़ गया क्या इसमें? विचित्र लोग बने हैं इंडिया में, हद है मतलब।